हेलो दोस्तों, मैं हूँ प्रिया और आपका स्वागत है प्रिया किचन में। आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ एक विंटर स्पेशल रेमेडी। सर्दी में सबको ठंडी खांसी तो लगी रहती है, खासकर बच्चों को। तो आप ये बना के बच्चों को खिलाएं तो बच्चों को पसंद भी आएगा और बच्चों को ठंडी खांसी दोनों से भी प्रोटेक्ट मिलेगा। तो चलिए आज की ये रेमेडी बनाना शुरू करते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलिए आज के मज़ेदार से रेमेडी बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए मैं एक बाउल में अदरक को ले ली हूँ। आप बाज़ार में मिलने वाली मोटी जो अदरक आता है आप उसको लें, पतली वाली अदरक को आप ना लें। अब हमें ये सारे अदरक को एक ग्राइंडिंग जार में ट्रांसफ़र करना है। हमें इसका एक पेस्ट बनाना है। नॉर्मली जैसे हम अदरक का पेस्ट बनाते हैं वैसे ही बनाना है, बस इसमें हमें पानी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है। देखिए मैं यहाँ पे सारे अदरक को ऐसे पेस्ट करके ले आई हूँ। अब हमें एक थाली ले लेना है। थाली में थोड़ा सा घी देना है। थाली को अच्छे से घी से ग्रीस कर लेना है, क्योंकि हमें जो मिक्सर बनाना है उसको बनाने के तुरंत बाद ही हमें थाली में ट्रांसफ़र करना है, तो उस टाइम से ये नहीं कर पाएंगे। तो पहले मैं ये बना के रख देती हूँ। अब इस साइड में मिक्सर को देने के लिए एक कढ़ाई ले ली हूँ और उसमें मैं पूरा ग्राइंड किया हुआ अदरक दे रही हूँ। अब उसी मेजरिंग कप से मैं 1 कप अदरक ली थी, तो 2 कप से थोड़ा सा कम गुड़ ले लूँगी। आप गुड़ थोड़ा सा ज़्यादा भी ले सकते हैं, या आप ये पूरा चीनी से भी बना सकते हैं, या फिर गुड़ और चीनी दोनों को मिला के भी बना सकते हैं। अब मैं इन मिक्सचर को थोड़ा सा एक स्पून से ऐसे मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद हमें ये पूरा मिक्सचर गैस के ऊपर बिठाना है। हमें ये मिक्सचर को पूरा लगातार चलाते हुए इसका बनाना है हमारा रेमेडी, नहीं तो ये नीचे से जल जाएगा तो ये पूरा टेस्ट खराब हो जाएगा गुड़ और अदरक का। अच्छा, यहाँ पे हमें गैस का फ्लेम स्लो से मीडियम ही रखना है पूरा प्रोसेस के दौरान। मैं ये पूरा लगातार चलाते हुए इसको बनाऊंगी। चलाते चलाते अगर आपको कोई अदरक का ऐसे टुकड़ा मिले तो आप उसको निकाल देना, नहीं तो ये मुंह में जाते ही ब्लास्ट करेगा और पूरा टेस्ट खराब कर देगा। देखिए हमारा गुड़ थोड़ा सा ब्राउन कलर का हो चुका है हमारा जो मिक्सचर। अब हमें इसी स्टेज में थोड़ा सा फ्लेवर ऐड करना है। फ्लेवर के लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ 1/2 चम्मच इलायची का पाउडर, 1/2 चम्मच कुटी हुई काली मिर्च का पाउडर और 1/2 चम्मच काला नमक। आप यहाँ से नॉर्मल नमक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बस थोड़ा सा ही करना। अब हमें इन सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। मिक्सचर हमारा रेडी हुआ है, बस मैं इसको थोड़ा सा चेक कर लेती हूँ। मैं ये हाथ में लेके चेक कर रही हूँ। देखिए हमें एक तार वाला मिक्सचर चाहिए। देखिए आपको दिख रहा होगा हमारा ये मिक्सचर एक तार का बन रहा है। मैं दूसरा तरीका भी आपको बता देती हूँ। एक कटोरी लेना है, उसमें थोड़ा सा पानी ले लेना है और ये मिक्सचर जो बना के रखा था उसको 3 से 4 ड्रॉप उस कटोरी में डालना है और उसको 30 से 40 सेकंड के लिए रख देना है। 30 से 40 सेकंड बाद मैं यहाँ पे आपको चेक करके दिखा देती हूँ। देखिए हमारा जो मिक्सचर हमने डाला था वो परफेक्ट शेप ले रहा है। देखिए राउंड शेप ले रहा है। हमें ऐसा ही मिक्सचर चाहिए।
अब हमारा मिक्सचर बिल्कुल रेडी है। अब हम करेंगे गैस को ऑफ। अब हमें इन सारे मिक्सचर को तुरंत उस प्लेट में जो ग्रीस किया हुआ थाली उसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। जिंजर में तो बहुत सारा विटामिन्स मिनरल्स होते हैं, जैसे कि आयरन, पोटासियम, जिंक, विटामिन। वैसे भी जिंजर हमारा डाइजेशन को भी इम्प्रूव करता है, तो हमें ये ज़रूर बच्चों को खिलाना चाहिए। और बच्चे तो ऐसा नहीं खाएंगे, तो आप ये बना के खिलाइए, बच्चों को बहुत पसंद आएगी। मैं ये पूरा मिक्सचर थाली में दे रही हूँ। थाली में देते ही इसका शेप लेना शुरू कर देगा। पूरा मिक्सचर हमारा थाली में ट्रांसफ़र हो चुका है। अब हमें इसको थोड़ा सा 15 से 20 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। देखिए मिक्सचर हमारा कितना सुंदर लग रहा है। मैं आपको ये पास से दिखा रही हूँ। अब हमारा मिक्सचर थोड़ा सा ठंडा हो चुका है। अब हमें इसी स्टेज पे इसको कट लगा देना है। ये अभी भी गर्म है, फिर भी हमें इसी टाइम ही कट लगाना है, क्योंकि ये पूरा ठंडा होने के बाद हमें इसको कट करने में परेशानी होगी। आप इसमें मनचाहा शेप दे सकते हैं, काजू कतली का या फिर राउंड का। आप जब मिक्सचर बना रहे हो उसी टाइम से आप चाहे तो थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं। मैं सिर्फ जिंजर से ही बना रही हूँ। मैं ये पूरा कट लगा चुकी हूँ। अब हमें इससे 15 से 20 मिनट के लिए नहीं तो थोड़ा ज़्यादा समय के लिए आपको पूरा ठंडा कर लेना है।